वेलकम टू माय चैनल फाइन इन मिनट्स। आज मैं बहुत ही कॉमन टॉपिक है न्यू बॉर्न बेबी, छोटे छोटे बच्चों के बारे में जो प्रॉब्लम्स होती हैं। देखिए क्या होता है ना कि छोटे बच्चे हैं वो बोल तो सकते नहीं, न्यू बॉर्न बेबी होते हैं तो रोते रहते हैं, तो पता नहीं चलता उनके पेट में दर्द है या फिर उनको कॉन्स्टिपेशन है, कुछ समझ में आता है। मैं छोटे छोटे प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन लेकर आई हूँ, तो चलिए इसके बारे में कुछ और बातें करते हैं। स्टार्टिंग विद फर्स्ट पॉइंट, नए पैदा हुए बच्चे के मुंह में करेले के पत्ते का छोटा सा टुकड़ा रख दीजिए। उसके इंटेस्टाइन में जो गंदगी होती है, चेस्ट में होती है, और वो पेट साफ होकर पूरी तरह से निकल कर साफ हो जाती है। अब बात करते हैं कॉन्स्टिपेशन की। छोटे बच्चे के कॉन्स्टिपेशन कैसे पता चलेगा? वो तो बस रोते रहते थे। आप पेट पे टच कीजिए, कड़क पेट है तो समझ लीजिए कॉन्स्टिपेशन है ना। इसको दूर करने के लिए आपको क्या करना है? सिंपल एलोवेरा का पल्प ले लीजिए, इसमें थोड़ा सा साबुन मिला लीजिए और बेली पे यानी नाभि पे लगा दीजिए। बिना किसी कष्ट के बच्चे का पेट साफ हो जाएगा, दस्त होकर, और कॉन्स्टिपेशन दूर हो जाएगा। जब छोटे बच्चों को सर्दी लग जाती है तो बहुत परेशानी होती है। आपको सिंपल उपाय क्या करना है? पान का पत्ता ले लीजिए, उसे गर्म कर लीजिए। पान जो हम खाते हैं बस बड़ा सा एक पान ले लीजिए और हल्का गर्म कर लीजिए, उसमें कैस्टर ऑयल लगा लीजिए और उसके चेस्ट पे बांध लीजिए। इससे उसकी सर्दी खांसी तुरंत ठीक हो जाएगी और उसकी घबराहट भी ठीक हो जाएगी। तो ये कुछ उपाय जो मैंने न्यू बॉर्न बेबी छोटे बच्चे के बारे में बताया। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद है इसे लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली प्लीज़ शेयर जरूर कीजिए। कि छोटे बच्चे हैं, उनको समझ नहीं आता क्या किया जाए, मम्मी डैडी डर जाते, डरने की कोई बात नहीं। ऑल्सो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड गेट 5 मिनट्स।